इस लड़के के साथ अच्छा नहीं किया दोस्तों। अचानक एक लड़का लकड़ी का कार लेके आता है और कार को इधर ही बंद करके ये लड़का को लेके हंसते हैं ये दोनों मिल। उसके बाद ये लड़का गुस्सा हो जाता है और बोलता है मैं लकड़ी का बोलेरो बना के दिखाऊंगा। उसके बाद से ये लड़का लकड़ी का बोलेरो बनाने लग जाता है। तो दोस्तों देखिए कैसे बोलेरो बना रहा है। तो ये लड़का बोलेरो बना पाएगा कि नहीं, आप लोग पूरा वीडियो देखते जाइए, पता चल जाएगा। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो दोस्तों देखिए लड़का कैसे लकड़ी से बोलेरो का डिजाइन कर रहा है। उसके बाद लकड़ी का टायर भी बनाने लग जाता है ये लड़का। 2 दिन के बाद बोलेरो बनाना कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद इस बोलेरो को लेके सड़क पे जाता है और इन लोगों को दिखाता है जाके।